दोस्तों जब भी हम कपड़े धोते हैं तो डिटर्जेंट पाउडर से ही धोते हैं और जितना डिटर्जेंट पाउडर जरूरत होता है उतना ही डालते हैं। पर क्या होगा जब 10 किलो डिटर्जेंट पाउडर से कपड़े धो डालें? तो इस एक्सपेरिमेंट को क्रेजी XYZ के अमित ने बनाया है। इन्होंने करीब 10 पैकेट डिटर्जेंट पाउडर को वॉशिंग मशीन में डालकर कपड़े धो डाले। दोस्तों कपड़े का क्या हाल होगा चलिए देखते हैं। इन्होंने डिटर्जेंट पाउडर को वॉशिंग मशीन में डाल दिया और पानी भरकर सारे कपड़े को डाल दिए और करीब 6 घंटे तक वॉशिंग मशीन को चलाया जाता है। और फिर जब कपड़ों को पानी से धोया जाता है तो उसका झाग जाता ही नहीं। इन्होंने बहुत बार करीब 10 से 15 बार पानी से धोया लेकिन तब भी उसमें से झाग गया ही नहीं। तो दोस्तों आप भी ऐसा एक्सपेरिमेंट मत करना, ऐसे में आपके कपड़े को धो धोकर आप परेशान हो जाओगे।